कोरोना वायरस महामारी से जूझते हुए हमें 10 महीने हो चुके हैं और अब भी ये खतरनाक बीमारी लोगों को अपना शिकार बना रही है और कई लोगों की जान ले चुकी है। शुरुआत में सांस से जुड़े लक्षणों की वजह से इसे निमोनिया की तरह की बीमारी माना जा रहा था। हालांकि अब ये साफ हो चुका है कि कोविड-19 शरीर के किसी भी हिस्से को प्रभावित कर सकता है। जी हाँ, आप सबको बता दें कि कोरोना वायरस आमतौर पर खांसी, बुखार और कमज़ोरी के साथ शुरू होती है, लेकिन हर मामले में नहीं। कई लोग कोरोना के अलग तरह के लक्षणों को महसूस करते हैं, जैसे भयानक सर दर्द या सूंघने और स्वाद की शक्ति का चला जाना। ये संकेत इस तथ्य की ओर इशारा करते हैं कि कोविड-19 सिर्फ सांस से संबंधित बीमारी नहीं है, जैसा कि इसे शुरुआत में समझा गया था। कुछ मरीजों में कोविड-19 पूरे तंत्र यानी नर्वस सिस्टम पर हमला करता है। आप सबको बता दें कि एनरोल्स ऑफ न्यूरोलॉजी में हाल ही में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार ऐसे रोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है जो सूखी खांसी, गले में खराश या बुखार जैसे कोरोना वायरस के आम लक्षणों की जगह सिर दर्द, चक्कर आना, स्ट्रोक और सतर्कता में कमी जैसे न्यूरोलॉजिकल लक्षण का अनुभव कर रहे हैं। अध्ययन के शोधकर्ताओं के अनुसार रोगियों ने गंध और स्वाद की शक्ति खोना, ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई और दौरे सहित अन्य न्यूरोलॉजिकल संकेतों का उल्लेख किया है। जी हाँ, आपको बता दें कि अध्ययन का संचालन करने के लिए कोविड-19 के शुरुआती आम लक्षणों से पहले उभर रहे न्यूरोलॉजिकल संकेतों को समझने के लिए शोधकर्ताओं ने कोरोना वायरस के 19 मरीजों का विश्लेषण किया। शोध के प्रमुख ऑथर इगोर कोलार्निक का मानना है कि चिकित्सक के साथ आम जनता को भी इस बारे में पता होना चाहिए कि कोरोना वायरस संक्रमण बुखार, खांसी या सांस की समस्या जैसे आम लक्षणों के अलावा न्यूरोलॉजिकल लक्षणों के साथ भी शुरू हो सकता है। तो आप इस कोरोना महामारी में बचकर रहें और अपने घरों में सुरक्षित रहें। बने रहिए हमारे साथ। क्यूरेन ही आयुर्वेदा से सुरभि की रिपोर्ट।